पहले इनसे ही पूछ लेते हैं। एक सेकंड सर जी, मेरे को एक चीज़ बताओ, जब लेफ्ट लेने वाले हो तो आप पहली वाइट लाइन से इधर नहीं रहने चाहिए? मेरे को नहीं लगी, आप मतलब बता रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ आपसे यार, गलत है यार ये चीज़। मैंने कंट्रोल करी, काफ़ी हो गया, कोई नहीं। नीचे डेंट आ गया हल्का सा। नहीं लगी यार, पर आपको ना पहले से ही वाइट लाइन पे इधर रहना था। चलो हो गया भाई।